अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? दुआ करती हूँ कि आप जहाँ से भी मुझे देख रहे हैं खुश होंगे, आबाद होंगे। तो आज हम बना रहे हैं जी जापानीज़ करी। एंड ये शरीक की ख्वाहिश पे बन रही है। उसको जापानीज़ के खाने पता नहीं क्यों पसंद है, बट ही लव्स इट। तो चलें आ जाते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ। तो यहाँ पे मेरे पास है हाफ अ कप ऑफ फ्लावर, और यहाँ पे 4 टेबलस्पून्स ऑफ करी पाउडर है जी। 4 टीस्पून्स ऑफ गरम मसाला एंड 100 ग्राम्स ऑफ बटर है मेरे पास। अनसॉल्टेड बटर है, आप सॉल्टेड भी यूज़ कर सकते हैं। और बाकी जो ये इंग्रेडिएंट्स हैं ये चिकन करी के लिए हैं। यहाँ पे मेरे पास है 4 क्लोव्स ऑफ गार्लिक, 4 teaspoons of apple cider vinegar, और ये है जी हाफ अ कप ऑफ सोया सॉस, quarter cup of oil, और I have 2 chopped small onions, 2 tablespoons of honey, 2 cubes of chicken stock, and that's got 4 cups of water. और ये है जी 400 mils of apple juice. एंड यहाँ पे मेरे पास आई हैव लाइक 4 carrots, 4 carrots हैं, और आई हैव अबाउट 3 potatoes, 3 potatoes हैं, एंड 1 kg of chicken here. यू कैन आप क्वांटिटीज़ को हाफ भी कर सकते हैं इफ़ यू वांट टू। आप 500 ग्राम्स के साथ भी बना सकते हैं। और यूजुअली ये जो जापानीज़ करी है ये बोनलेस के साथ बनती है, लेकिन मेरे पास बोनलेस नहीं था, तो शेरी कह रहा था कि मैंने अभी खाना है, मुझे बना दें। बल्कि अभी नहीं, बेचारा 2-3 दिन से कह रहा था, तो मैंने कहा चलें आज मैं बना देती हूँ। फिर टाइम नहीं होता मेरे पास जाने का, बोनलेस लाने का, तो मैंने कहा चलें इसी से ट्राई कर लेते हैं। तो बड़े मज़े की बनी थी है, आप भी ज़रूर ट्राई करना। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि हम इसका ना एक इसको कहते हैं रू। वी गोइंग टू मेक सम रू, एंड हमने ऐड किया यहाँ पे 100 ग्राम्स ऑफ बटर, और ये 100 ग्राम बटर मैंने ऐड किया है। एंड as soon as this melts, से कि जैसे ये मेल्ट होगा, बस हमने इसको गर्म करना है और मेल्ट करना है। soon as it melts we add our flour. I'm sorry, I keep plain flour है ये. This is half a cup of plain flour, and we just need to add this into our butter. Make sure it doesn't burn. आराम से आप हीट लो रखना। मेरा ये गैस जो है ना, मेरा ये इस पैन के मुताबिक जो है ना, ये थोड़ा सा हाई था मेरा फ्लेम, तो कीप योर फ्लेम लो, डोंट बर्न द पैन। सो बेसिकली क्या होगा कि ये देखें, वंस हीट्स अप एंड इट्स गोना स्टार्ट टू चेंज कलर, तो जैसे ही कलर चेंज होगा यू नीड टू टेक इट ऑफ द हीट। आपने गैस से उतार लेना है जैसे कलर चेंज हो, और इसमें आपने फिर अपने ना मसाले डाल देने हैं। मैंने काफ़ी हीट अप हो गया था, तो इसलिए मैं डाल नहीं रही थी। आई टुक इट ऑफ द हीट सो the spices don't burn. Make sure you don't burn the spices. At this point you can add a little bit more of oil or butter in. It seemed a bit too dry as well, but I didn't. मैंने ऐसे रहने दिया था. You can, because roux is usually a bit more runny, so you can add a bit more oil in there or butter in there, but I left it as it is. Okay, let's start with the curry base now, chicken base. तो हम यहाँ पे जो है ना चिकन का बेस बना रहे हैं। अब एडिड द 4 क्लोव्स ऑफ गार्लिक, जो गार्लिक है वो मैंने ऐड कर दिया है, एंड साथ ही मैं अनियन भी ऐड कर रही हूँ। with this we add the onions in as well, and we just saute these. We don't change the color, we just make them translucent,
and um, just don't waste any. Just take each and every bit out, just like I'm doing so. And yeah, और इसको हम अच्छा सा हम इसमें इसको मिक्स करेंगे। और यहाँ पे मैंने गैस थोड़ा लो कर दिया था। गैस मेरा जो है ना ये काफ़ी हाई फ्लेम है। सो yeah, so once it's at this stage, the onions आपने you need to add your roux in, and as you can see, I've just added the roux in, and you just mix it. Make sure you don't burn it. Keep the heat low, because everything is already cooked, so you don't want to burn anything. And or you can add a splash of water at this stage, but it's gonna have a lot of liquid in it वैसे भी इसमें काफ़ी सारी और liquid चीज़ें जाएंगी। तो हम अब इसमें अपना डाल देते हैं चिकन। सो वी ऐड द चिकन इन और इसको अच्छा सा भून लेंगे हम। ये देखें, इस तरह करके आपने अच्छा सा भून लेना है। मेरा फ्लेम काफ़ी हाई था इस फॉर इवन दिस इज़ वेल, लेकिन क्या होता है कि मैं अगर दूसरी साइड पर लगाऊँ ना तो मेरा फिर कैमरा मेरा व्यू नहीं अच्छा आता। सो बिकॉज ऑफ दैट आई हैव टू यूज़ दिस ओवन, द हाईएस्ट वन। सो दैट्स वाई थोड़ी सी मेरी हांडी जल जाती है अक्सर, आप देखते हैं तो। बट एनीवे, we need to just cook the chicken a little bit. अब थोड़ा सा we need to cook the chicken, जैसे ये थोड़ा सा मिक्स्ड हो जाएगा चिकन इसके साथ मसाले के साथ, तो आपने क्या करना है कि आपने बाकी आपके we add the liquid ingredients in. I'm adding a little bit of oil here. मुझे लगता है oil इसमें काफ़ी कम है, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा oil डाला है because I didn't add any in the roux. It's supposed to be a little bit runny and this was like too dry and it was like burning. तो इसलिए मैंने फिर थोड़ा सा just like maybe about 1 tablespoon of oil I've added another tablespoon, not a lot. It doesn't need a lot. So then at this stage what we do is we add in our liquid ingredients. So I'm adding in the vegetable stock here. I've heated this and mixed in the chicken cubes. तो यहाँ पे मैंने chicken cubes mix कर लिए थे और मैंने अपना chicken stock add कर दिया है इसमें। और थोड़ा सा मैंने हीट किया था इस पानी को ताकि वो हमारे क्यूब जो हैं अच्छे से मेल्ट हो जाएं। तो ये हो गया जी चिकन स्टॉक। आपके पास अगर एक्चुअल चिकन स्टॉक है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। जी, तो इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और फिर हमारी नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आएगी जी सोया सॉस। सो वी हैव हाफ अ कप ऑफ सोया सॉस एंड वी नीड टू ऐड दिस इन नाउ। सो ये हमने ऐड कर दिया सोया सॉस। अब फिर अच्छी तरह से मिला लें और साथ ही हम ऐड कर देते हैं 4 टीस्पून्स ऑफ एप्पल साइडर विनेगर। तो ये भी मैंने ऐड कर दिया है एंड आई हैव 2 tablespoons ऑफ हनी और ये भी मैंने ऐड कर दिया है। 2 tablespoon हनी के आप ऐड कर दें और ये थोड़ा सा स्टिकी है तो थोड़ा टाइम लग रहा है इसको मिक्स करने में। एंड देन लास्ट बट नॉट लीस्ट आपने अपना एप्पल जूस डाल देना है, 400 ml of apple juice. And the last ingredient, obviously the chilies. You can add chili flakes or chili powder. I've added both. मैंने दोनों ऐड किए हैं because I don't like it. We can't eat it bland. So spice तो ज़रूर डालनी है, चिली तो ज़रूर डालनी होती है। तो एंड पे मैंने यहाँ पे चिली डाल दिया है। यू कैन स्किप दिस इफ़ यू वांट टू, यू डोंट हैव टू ऐड द चिलीज, दोज आर ऑप्शनल। Okay, so we wait for it to get boiled and this is thickening up now. ये आस्ता आस्ता थिक हो जाएगी जैसे ही ये पकती जाएगी। और अब हम इसको ना लो हीट पे 15 मिनट के लिए रख देंगे, ठीक है जी। एंड वी जस्ट गोना पुट इट ऑन low heat for 15 minutes and just let it simmer
and after 15 minutes we're gonna add in the carrots. तो यहाँ पे मैंने carrots भी add कर दी हैं अपनी और I add the carrots in first because they're a bit harder to go soft and that's why I've added the carrots first. तो यहाँ पे जी मेरी हांडी थोड़ी सी छोटी पड़ गई थी, so I am just going to change my pot now because I still need to add in the potatoes and it seems like this pot is too small for the amount of chicken I'm cooking. And I've swapped my pots now. I made it into a bigger pot. तो यहाँ पे देखें जी मैंने बड़े pot में हांडी में मिला लिए डाल दी है chicken curry and it's gonna cook for another 15 minutes and then we'll come back and add our potatoes in. So after 15 minutes it looks like this and you can see the oil has come at the top as well and I'm just gonna add my potatoes in now. So यहाँ पे आलू हम डाल देंगे and then as the potatoes get soft your curry is ready to eat. And I hope you liked today's recipe. I'm sorry I didn't get a proper shot of it at the end, but it's gonna I've added in a picture that how it looks जैसे कि होनी चाहिए, तो मैंने पिक्चर ऐड कर दी थी एंड पे. आई एम सॉरी मैंने जब सर्व की है तो मेरे पास उस वक़्त की पिक्चर नहीं है. तो यहाँ पे फिर आपने क्या करना है कि जब आलू गल जाएंगे तो आपने बस इसको उतार लेना है. ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा, थोड़ी सी थिक ग्रेवी हो जाएगी और आपने इसको हीट से फिर रिमूव कर देना है. So this was today's Japanese curry recipe. I hope you enjoyed it and if you did, give me a thumbs up and subscribe to my channel if you're new, and if you're old, welcome back. Thank you so much for watching. Take care. Bye bye.